गाइस देखिए, ये है हमारा रीन्यूड प्ले स्टेशन 3। ठीक है, अभी बिल्कुल नया जैसा सेट होता है। आप देख सकते हैं कंपनी ओरिजिनल सील। ठीक, इसमें किसी तरीके की कोई आज तक आपको स्क्रू का साइन तक नहीं मिलेगा, मतलब खुला हुआ कभी ज़िंदगी में नहीं होगा ये। अब ऐसे सेट जो होते हैं, कस्टमर इन पे बहुत ट्रस्ट करता है, और ऐसे सेट आपको आज की डेट पे कहीं नहीं मिलेगा, कहीं भी नहीं। और ये माइनर थोड़ा बहुत जैसे लाइन वाइन लगी हुई है ना, ये रख रखाव में भी हो जाता है और ये मायने नहीं रखता। बट ये हम इसको नया सेट कहते हैं, क्योंकि जब न्यू मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रही है तो ऐसा सेट मिलना इम्पॉसिबल हो जाता है। बट अगर पॉसिबल होता है तो आपको मिल भी जाता है। ठीक, अब इस केस में एक चीज़ हमको देखने को मिलती है, जब नया सेट होता है तो अगर मान लो 10 सेट हैं तो उनमें से 4 से 5 सेट या 4 सेट, उनमें क्या होता है कि पेस्ट जो होता है अंदर थर्मल लगा हुआ प्रोसेसर पे, वो सूख चुका होता है, ड्राई हो चुका होता है, हमको उसे चेंज करना पड़ता है। और कई बार HDMI के जो IC होती है उसके फ्यूज़ ढीले हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, वीक हो जाते हैं, तो उनको नया लगाना पड़ता है। तो ये कॉमन चीज़ें हैं, इनको आप कभी कोई ख़राबी मत मान के चलिएगा। अगर कहीं से भी आप प्ले स्टेशन 3 बाय करते हैं आज की डेट पे, तो याद रखिएगा आप अपने ट्रस्टेड सेलर जहाँ से ले रहे हैं वहाँ ट्रस्टेड सेलर होना चाहिए आपका, मतलब विश्वसनीय सेलर हो आपका और उसकी गुडविल अच्छी है, आप उसे बाय कर सकते हैं। ठीक, दूसरी चीज़, इसमें पेस्ट कराना कोई बुरी बात नहीं है। पेस्ट लगवाना इसमें इसकी लाइफ को इंक्रीज़ करता है, हीटिंग इशू कभी नहीं आएगा, सेट की लाइफ बनी रहेगी, बढ़िया स्पीड पे चलता मिलेगा। सो आज हम इसमें पेस्ट लगाने वाले हैं। कस्टमर को स्पेशली हमने सेट बताया हुआ है और कस्टमर के लिए तैयार सेट है। बस इसमें हम जो है ना लोड करने वाले हैं पेस्ट, लगाने वाले हैं पेस्ट। सो इसको ओपन कर लेते हैं। गाइस इसे हमने ओपन कर लिया है। ठीक है, अब इसके अंदर थोड़ी सी धूल निकली है। दूसरी चीज़ क्या है, इसका जो CMS बैटरी है वो ख़राब हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो ये हम न्यू लगाएंगे जो लीक हो चुकी है, क्योंकि इसकी वजह से टाइम नहीं रुकता है, टाइम आपका रीसेट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। बाकी हम इसमें अभी पेस्ट लगाएंगे। तो बैटरी तो हमने रिप्लेस कर दी, न्यू लगा दी, और अब हम ये सारे स्क्रू निकालेंगे, क्योंकि ये पहली बार खुल रहा है सेट, तो इसमें बहुत सारे स्क्रूज़ हैं जो हमको हटाने पड़ेंगे। और फिर इसके बाद ही इसका हम मदरबोर्ड निकालेंगे। इस साइड के स्क्रू और इस साइड के स्क्रू खोलने के बाद में ये आपकी जो ऊपर वाली प्लेट है ये नॉर्मली हट जाएगी सिंपली, और यहाँ पे हमारा एक स्क्रू रह गया है। और इसके बाद हम ये प्लेट उठा लेते हैं। आप देख सकते हैं कि ये प्लेट और ये सब बिल्कुल चमक रहे हैं। तो यही बेनिफिट है आपका न्यू सेट लेने का, कि इसमें आपको कम से कम ये श्योरिटी मिलेगी कि आपका सेट कभी ज़िंदगी में खुला नहीं होगा और रिपेयर नहीं हो रखा होगा। और अच्छी क्वालिटी लेंगे, लॉन्ग लास्टिंग आपकी, मतलब लंबा समय चलेगी, आपको बेटर परफॉर्मेंस मिलेगी और कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यही बेनिफिट है आपका ट्रस्टेड सेलर से लेने का। मदरबोर्ड और ये मेटल प्लेट अलग कर ली हमने, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका पेस्ट जो है ड्राई हो चुका है। तो पेस्ट जो है बिल्कुल ख़त्म हो चुका है एक कायदे से, मतलब इसकी जो लिक्विड, एक तरीके से इसका जो वेट मटेरियल है वो ख़त्म हो चुका है। तो यहाँ नया पेस्ट लग के ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जो इसमें हल्का बहुत भी हीटिंग या फ़ैन तेज़ भागता है वो सब ठीक हो जाएगा। अभी हम इसमें नया पेस्ट अप्लाई करते हैं, और उससे पहले आपको ये जो पुराना पेस्ट है ये साफ़ करना पड़ता है। तो हम एक कॉटन ये कपड़े की सहायता से इसको साफ़ करने वाले हैं। सो दोनों ही जगह से हमने पेस्ट को, पुराने वाले को जो ड्राई पेस्ट है वो साफ़ कर दिया है। अब हम इस पर नया पेस्ट अप्लाई करेंगे, वो वाला जो हम प्ले स्टेशन 4 पे भी अप्लाई करते हैं। यहाँ पे हमने पेस्ट लगा दिया है, देख सकते हैं आप। अब हम इसको रब करने वाले हैं ताकि ये पेस्ट बिल्कुल चारों तरफ बराबर लग जाए, और जब हम इसे बंद करेंगे तो ये पेस्ट और ये मेटल दोनों आपस में सिंक हो सके।
पेस्ट अप्लाई करने के बाद अब मैं इसे बंद करने जा रहा हूँ ताकि इसको हम सही से चला सकें और फिर आपको इसकी परफॉर्मेंस दिखाता हूँ। सो फाइनली सारे स्क्रू लगाने के बाद में, प्रॉपरली बंद करने के बाद में, अब मैं इसको लगाने जा रहा हूँ नीचे की बॉडी में ताकि इसको मैं सही से कस सकूँ। सो यहाँ पे हमने इसको आधा बंद कर दिया। अब इसका कैप जो ऊपर का मेन ढक्कन है वो लगाने से पहले मैं इसे चेक करूँगा कि ये प्रॉपरली चल रहा है या नहीं। यहाँ पे PS3 मैंने अपना वायर से कनेक्ट किया है टीवी के साथ में। अब इसे मैं ऑन करता हूँ। इसमें मैंने नीचे हार्ड डिस्क लगा दी है और अब मैं देखूँगा कि ये प्रॉपरली ऑन हो रहा है या नहीं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है नया सेट ओपन करने से कोई ना कोई चीज़ दिक्कत हो जाती है, तो इसीलिए हम बचते हैं कि ज़्यादातर हमें सेट ना ओपन करना पड़े। अब क्योंकि हमने इसमें CMOS बैटरी लगाई है न्यू, तो इसका जो टाइम है, डेट एंड टाइम हमको सेट करना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने इंटरनेट कनेक्ट करके प्रॉपरली डेट एंड टाइम अभी का कर दिया है। तो अब मैं इसे जो है ना, क्योंकि इसमें वेबमैन में दोस्तों ये हमारे 42 गेम्स दिखाने लगा है प्रॉपरली। अब हम यहाँ पे गॉड ऑफ वॉर वगैरह या कोई भी हैवी गेम रन करके देखेंगे। सो फिलहाल तो यहाँ पे हमने गॉड ऑफ वॉर नहीं डाला हुआ है, लेकिन हम यहाँ पे कोई हैवी गेम जैसे कि हमारा GTA 5 है वो रन करके देख लेते हैं। GTA 5 प्रॉपरली रन कर रहा है इस पर। अब हम इसे बंद करने वाले हैं।